अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करते हैं। आज आपको नई रेसिपी बताने का। आज मैं बना रही हूँ चिकन पुलाव, सिंपल सा पुलाव। देखिए ये चावल है और ये 4 टमाटर है और ये 1 चम्मच ये दादर मिर्च है और अदरक लहसुन का पेस्ट और ये है बिरयानी मसाला, 4 चम्मच बिरयानी मसाले के और 2 है प्याज। 1 किलो चिकन ले लिया हमने। देचकी 1 कप डालडा घी डाल, मैं वैसे ही डाल देती हूँ, मुझे वैसे ही अंदाजा है। ये मैंने 2 प्याज लिए थे, ऐसे 2 प्याज लिए थे। इसको लाल करती हूँ, फिर मैं डालती हूँ इसमें चिकन। चलिए ये देखें, प्याज हो गए ब्राउन, लाल लाल हो गए प्याज। चले इसमें डाल रही हूँ, मैं आपको साथ साथ बताती जाती हूँ। ये लहसुन अदरक, ये देखें, ये 2 चम्मच में डाल रही हूँ आपके सामने। ये 2 चम्मच, ठीक है। लहसुन तो बड़ा खुश हो गया है। चले थोड़ा सा 5 मिनट के लिए इसको भूनती हूँ लहसुन को। चले ये देखिए, अभी इसको भून लिया। अब मैं डाल रही हूँ इसको चिकन। ये मैं 1 किलो चिकन लिया था। अच्छा सा भूनेंगे। ये भी तो सिंपल तरीके से पुलाव है, कोई इसमें मैं कुछ कलर नहीं डालूंगी। पुलाव के भी काफ़ी तरीके होते हैं बनाने के, मैं आपको इंशाल्लाह सारे तरीके बताऊंगी। जो भी आपको अच्छा लगे वो आप बनाया करें घर में। मुझे तो सारे अच्छे लगते हैं, जब भी दिल करता है जो भी बना लेते हैं। चलिए ये अच्छे से भून जाता है, फिर मैं इसमें अंदर डालती हूँ। चलिए मैं आपको बताती हूँ। आज हम बहुत खुश हैं, हमारे घर में मेहमान आए। मेहमान तो अल्लाह ताला की रहमत होती है, तो आप मेहमानों की सब की चीज़ बनाया करें। तो 5 मिनट से हो गए इसको भूनते हुए, तो इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटर। ये टमाटर डाल रही हूँ, इसका प्यारा कलर लग रहा है टमाटरों का और चिकन का। अभी अच्छे से भून जाते हैं, तो फिर मैं आपको आगे बताती हूँ करना क्या है। चलिए 5 मिनट में आती हूँ दोबारा, मैं आपको दिखाती हूँ क्या करना है। चिकन तो बड़े खुश अंदर से हो गए हैं। मैं इसमें डाल रही हूँ, अभी आपको बताती हूँ। ये बिरयानी मसाला है, देखिए ये है बिरयानी मसाला। इसमें ये 3 चम्मच हो गई बिरयानी मसाले की, ये सारा डाल दिया। ये थोड़ी धुएं वाला पुलाव बना रही हूँ। इसमें थोड़ी सी ज़्यादा नहीं डालती। ये 6 गोल मिर्चें थी, उसको मैंने ऐसे डाल दिया। ये भी इसमें डाल दी हूँ। तो थोड़ा सा नमक डाल दी, आधी चम्मच, ज़्यादा नहीं, आधी बाद में फिर डालती हूँ आपको, आधी चम्मच, ठीक है। इसमें थोड़ा सा गरम मसाला थोड़ा सा डाल दी, बाकी नहीं डालती। बिल्कुल सिंपल तरीका है, सारे मसाले आपके घर में पड़े होंगे। बिरयानी मसाला डाल लेते, फिर किसी मसाले की जरूरत भी नहीं होती, वही मसाले इसीलिए डालते हैं कि सारे मसाले उसमें आ जाते हैं। चलिए धीरे धीरे। ये बात मुझे आपकी अच्छी लगती है कि सारे जो मसाले होते हैं ना, बाहर से आप नहीं बताती, जो घरों में पड़े होते हैं ना वही आप बताती हैं। ये अच्छी बात है, मुझे ये वाली बात मुझे पसंद है। मसाले बाहर के में डल जाते हैं, जो भी आपने डाले, लेकिन घर में जो आसान है मैं इसलिए बताती हूँ कि वो आप डालें, इसलिए बहुत अच्छी खुशबू आती है। ये देखिए अभी से इतने प्यारा लग रहा है, ज़बरदस्त लग रहे हैं। चलिए मैं आपको बताती हूँ फिर। तो चलिए देखते हैं। चिकन अच्छे से भून गया है, चिकन अच्छे से भून गया है। ये थोड़ा सा ये टमाटर, इसको थोड़े अच्छे से मैश कर लो उसको। चिकन अच्छे से रोस्ट हो गया। थोड़ा सा मेरे पास दही है और मैं ये दही इसमें डाल रही हूँ। तो
ये 5 मिनट के 2 मिनट 5 मिनट 2 मिनट के लिए इसको भूनेगी। ये फिर मैं निकालती हूँ। ये मैं खुद ही एंड पे रखा था 5 मिनट में। ये देखिए, फिर तो दिल करता है ऐसे ही खा लिया हम लोग, ऐसे भी इसको पका के खा सकते हैं। कलर बहुत अच्छा हो गया। इसमें सिर्फ मैंने बिरयानी मसाला डाला है और थोड़ी सी दादा मिर्ची है, और कुछ नहीं डाला मैंने। हल्का सा थोड़ा सा मसाला डाला है, गरम मसाला। चलिए देखें, ये मैं चिकन निकाल रही हूँ। चिकन हो गया, भून गया इसे। ये देखें, ये की बोटी निकाल लें आप। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। अभी मैं आपको क्या करना है, अभी ये निकाल के फिर मैं इसके अंदर पानी डालूंगी, फिर चावल डालेंगे। चलिए ठीक है, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये सारा मैंने निकाल दिया चिकन। चलिए मैं आपको बताती हूँ और आगे क्या करना है। ये भी मैंने, ये देखिए, ये पानी है। ये 1 किलो था, 3 गिलास चावल थे और 6 गिलास पानी। 3 से ज़्यादा चावल थे, इसलिए 6 गिलास डालूँ, 1 गिलास कम डालूँ। चलिए अच्छे से मैंने इसको रोस्ट कर लिया, देखें अच्छे से रोस्ट कर लिया। और ये मैंने 3.5 गिलास चावल थे और 6 गिलास पानी डाला। जो नए चावल है, ये पुराने चावल थे, इसलिए मैंने पूरा पानी डाला है। जो नए चावल होते हैं उसमें आप कम पानी डाल सकते हैं, 1 गिलास 2 गिलास कम पानी डालें। चलिए मैंने चावल डाल दिए थे, अब इसमें देखिए चावल मैंने डाल दिए थे। चलिए मैं आपको दम दिखाती हूँ, थोड़ी देर में खोल के देखते हैं क्या है। चलिए देखिए, अब मैं इसको दम देने लगी हूँ। तो ये देखिए, ये जो मैंने चिकन फ्राई किया था, इसी के ऊपर मैं डाल दूँ। इतनी आसान रेसिपी है, मुझे तो आसान लगती है और जायका भी इसका अच्छा है। बच्चे रोज से रोटियां भी खा लेंगे। देखिए इसी में डालिए सारे। चलिए इसमें थोड़ा सा मैं खुश्क धनिया, ये खुश्क धनिया है थोड़ा सा, आधी चम्मच होगी, ये डाल रही हूँ। ये थोड़ा सा देखो, ये सब्जी मिर्चियाँ मैं डाल रही हूँ। ये 3 4 5 सब्जी मिर्ची, ये इसके अंदर मैं डाल रही हूँ। ये थोड़ा सा बिरयानी मसाला, ये दम देने की खुशबू के लिए, ये इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ। चलिए बस थोड़ा सा मैंने डाल दिया। थोड़ा सा इसके ऊपर गरम मसाला पिसा हुआ, ये थोड़ा सा ही, बस इतना ज़्यादा नहीं है, चमचों के हिसाब से नहीं है, बस हल्का सा 2-3 खुशबू डाल दें। ये केवड़ा है, इसमें खुशबू आ जाती है थोड़ी सी, ये देखें, बस थोड़ा सा ये डाल दें खुशबू के लिए। चलिए मैं बंद कर रही हूँ। चलिए ये मैं ऊपर रख रही हूँ। 5 मिनट के लिए तेज़ आग देनी है, फिर आप इसको हल्की आंच कर देनी, ठीक है। 5 मिनट तेज आ गए ना। चलिए इसके ऊपर मैं कुछ रख रही हूँ। चलिए अभी मैं देखती हूँ दम हो गया। चलिए माशाल्लाह ज़बरदस्त दम तो हो गया है।